तो देखिए दोस्तों, ये गाड़ी है, ये इसका डिफरेंशियल है। तो अभी हम सबने सबसे पहले इसमें जैक लगा दिया। इसको उठा के एक टायर उठा लेंगे इसका। ये देखिए, हमने इसका टायर उठा दिया है, एक जैक लगा दिया और इसका ये टायर फ्री हो गया है। अभी हम इसको स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करके इसको घुमाएंगे तो पता चल जाएगा कि आवाज़ किधर से है, इसकी गियर में है या डिफरेंशियल में। ये एक टैंकर है, एक डीजल का टैंकर है। हमने जैक तो उठा दिया है, इसमें आवाज़ आ रही है, कहाँ से आ रही है कोई पता नहीं है। तो हमने इसका एक टायर में जैक लगा दिया है और अभी हम स्टार्ट करेंगे इसको। और अभी हम इसको स्टार्ट करेंगे, पता चल जाएगा कि आवाज़ किधर से है। अभी हम गाड़ी स्टार्ट करेंगे। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम इसकी गाड़ी को न्यूट्रल करेंगे और न्यूट्रल करने के बाद में ये इसका चाबी स्विच है। ये हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। थोड़ा अभी हम हवा बनाएंगे, हवा बनाने के बाद में इसमें गियर डालेंगे और गियर डाल के फिर अब आप लोगों को चेक कराएंगे कि आवाज़ किधर से है, डिफरेंशियल से या गियर से है। तो अभी हम चलते हैं, पहले हम इसमें सपोर्ट लगा देंगे। तो हम किसी आदमी से बोलते हैं इसको टायर को घुमाओ, टायर घूमेगा इसका। पहले हम इसमें सपोर्ट लगाएंगे। देखिए, इसकी सबसे पहले हम इसकी ये इसमें हम सपोर्ट लगा देंगे वोट, ऐसे कि ये टायर आगे पीछे, गाड़ी आगे पीछे ना जाए। ये लगा दिया है। अभी हम इसमें गियर लगाएंगे, फिर चेक करेंगे। पहले सबसे पहले हम इसकी हैंड ब्रेक बाहर करेंगे। ये सबसे पहले हमने इसकी हैंड ब्रेक बाहर कर दी और ये इसका हम क्लच दबाएंगे। अब इसमें हवा पूरी नहीं हुई है। जब तक इसमें हवा पूरी नहीं होगी इसकी क्लच भी नहीं दबेगी। ये देखिए, इसमें हवा हो गई। ये देखिए, ये इसकी हवा ये 10 पे पहुँचने वाली है, तो इसकी क्लच दब गया। ये देखो, और इसका जो गियर है, ये देखो, ये हाई लो का भी, ये हाई लो गियर है। तो चेक कराते हैं आप लोगों की आवाज़ किस चीज़ में है। हमारे ये ड्राइवर साहब हैं, ये गियर डालेंगे, उस्ताद डाली जरा, अभी पता चल जाएगा आवाज़ किधर से है। चल, ये देखिए दोस्त, चल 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 चल। एक सीटर दे, एक सीटर, एक सीटर दे। ये देखिए, सबसे आसान तरीका। सबसे आसान तरीका आवाज़ चेक करने का भाई साहब, इसके डिफरेंशियल में आवाज़ है। एक सीटर दे, तेज घुमा घुमा घुमा। घुमा घुमा घुमा। बस बस बस। तो इसके डिफरेंशियल में आवाज़ है। तो अभी हम इसका डिफरेंशियल खोल के चेक करेंगे। इसका डिफरेंशियल में आवाज़ है और बाकी कहीं आवाज़ नहीं है।